अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हमारा कैमल आ चुका है और बारिश इतनी तेज़ हो रही है कि मैं आपको बता नहीं सकता। बहुत इतनी तेज़ बारिश हो रही है। ऊँट को अंदर बांधा जा रहा है, देखें जनाब। ये हमारा मुलाजिम लेके जा रहा है ऊँट को घुमाने के लिए कदीर। तो बहुत ही तेज़ बारिश हो रही है, मैं क्या बताऊँ। अल्लाह, वंडरफुल बारिश हो गई है। हाँ भाई,